आज की जो डिश है वो मैंने लास्ट ईयर इंस्टाग्राम पे देखी थी और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है जो मैं हर सर्दी अपनी डॉटर के लिए बनाती हूँ। तो सबसे पहले जिंजर का जूस निकाल लेना है, फिर जैगरी और जिंजर को 10 से 15 मिनट तक कुक करना है और फिर कोल्ड वाटर टेस्ट करना है। जैसे ही आप पानी में डिप करेंगे वो एक शेप फॉर्म कर लेगा और ग्लास की तरह टूटेगा। बस फिर अपने मन पसंदीदा मोल्ड्स में इसे ट्रांसफ़र करके इसे सेट होने दें। थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर के साथ डस्ट करें। सर्दी ज़ुकाम खांसी हो तो रोज़ एक कैंडी खिलाएं एंड एंजॉय।